इस एसी को मैं 2 दिन हुआ इंस्टॉल किया। कस्टमर ने बोला कि मेरा एसी टोटली कूलिंग नहीं हो रहा है। कूलिंग ना होने की वजह क्या था, इसका गैस लीकेज हो रहा है भाई। तो गैस लीकेज होने का रीज़न मैंने नहीं बताया, कस्टमर ने खुद बताया कि इस एसी से गैस लीकेज हो रहा है। तो मैंने गया जाकर से देखा, कहीं पर भी लीकेज नहीं था, एसी एकदम क्लीन था, क्योंकि कस्टमर ने खुद ही एसी को बर्बाद करके तो रखा गाइस था। आज मैं जो एसी में काम पर आया था, कस्टमर के मानने की मेरा घर टोटली कूलिंग नहीं कर रहा था। तो हमने आकर देखा कि सब कुछ ठीक है। कस्टमर ने रिमोट से ही कुछ मतलब गलत कुछ किया था, तो अभी हमने ठीक कर दिया। कस्टमर बोल रहे हैं कि तुम क्या किया ऐसे ही। तो मैंने बोला कि आपका रिमोट का थोड़ा फंक्शन गलत था। तब जाकर कस्टमर बोला हाँ, नहीं तो कस्टमर ने इस एसी के बारे में एक एस्केलेशन प्लस मेल भी किया है।